दोस्तों इस वीडियो में बंदा मैगी के ऊपर बहुत सारे इंक लगा करके जैसी व्हाइट पेज के ऊपर लगाता है उसमें चाइनीज लैंग्वेज अपने आप ही छप जाता है, लेकिन इस बंदे को वीडियो पे जरा भी यकीन नहीं होता। वीडियो रियल है फेक जानने के लिए मैगी के ऊपर बहुत सारे इंक को लगा देता है। दोस्तों अब देखना यह है कि व्हाइट पेज के ऊपर जैसी वो मैगी को रखेगा क्या उसमें कुछ छपेगा या नहीं। इसको जानने से पहले माँ के लिए सभी लाइक सब्सक्राइब करते हैं, तो आज देख लेता हूँ कितने बंदे अपने पापा से प्यार करते हैं। जो अपने पापा से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये कोई कसम नहीं है, कमेंट में आई लव यू पापा लिखना जल्दी से। दोस्तों लास्ट में बंदा जैसी पेज के ऊपर रखे मैगी को हटाता हो तो सच में पिक्चर बन जाता। मतलब ये ट्रिक तो सच में काम करती है, मतलब गजब यार।